ऐसा पहली बार हुआ है दिल्ली में आसमान से बरसात भगवान ने नहीं बल्कि इंसानों ने करवाई है। सोचिए, बटन दबाया और बारिश शुरू। तो इसे क्लाउड सीडिंग यानी कि आर्टिफिशियल रेन कहते हैं, जो कि 3 से 6 जुलाई के बीच दिल्ली में होने वाली है। इसमें हवाई जहाज से बादलों पर सिल्वर आयोडीन या नमक छिड़का जाता है। ये केमिकल पानी की छोटी छोटी बूंदों को एक दूसरे में चिपकने में मदद करता है, जिससे कि धीरे धीरे बूंदें भारी होती है और फिर बारिश बनकर गिर जाती है। दिल्ली में ये बारिश खतरनाक प्रदूषण को घटाने और हवा को साफ करने के लिए करवाई गई है। सोचो, अगर बारिश भी ऑनलाइन ऑर्डर होने लगे तो आप किस मौके पे मंगवाएंगे, शादी में या पिकनिक में? कमेंट में जरूर बताना। मैं तो अपनी दोस्त की शादी में मंगवाऊंगा। इतना चुभने लगा हूँ सबको।